अक्सर जब हम बीमार होते हैं, जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम होती है, तब छींक यानी कि स्नीजिंग भी होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं यदि आपने छींक को रोकने की कोशिश की तो क्या होगा? दरअसल छींक आपके शरीर से 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से निकलती है और 1 लाख से ज़्यादा कीटाणु को वातावरण में मिला देती है। स्नीजिंग को रोकना इंसान के लिए नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि ऐसा करने से दिमाग की नसें भी क्रैक हो सकती है, जो कि अपूरणीय क्षति है। इसलिए छींक को कभी मत रोकें। गाइज, ऐसी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।